हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक स्विंग मशीन दिखाते हैं। देखिए, ये स्विंग मशीन किस तरह की काम करती है, कैसे काम करती है, उसके बारे में हम पूरी डिटेल्स में आपको बताने वाले हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक देख रहिए और चैनल पर नया आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इससे एक नॉलेजेबल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, ये है स्विंग मशीन का पीछे का पार्ट जो आप देख पा रहे हैं, जहाँ पे हम धागा डालते हैं। इसको हम खोल के देखते हैं इसके अंदर होता क्या है, एक आर्म कैसे करता है। सबसे पहले ऊपर का स्क्रू है, उसको हटाएंगे। उसके बाद नीचे भी एक स्क्रू है, उसे भी हम वो वाला स्क्रू हम हटाएंगे। उसको पूरा हटाना नहीं है, उसे थोड़ा ढीला करना है, ये देख लीजिए। उसके बाद धागे का हम अंदर से निकाल देंगे। उसके बाद देखिए ये उल्ट के आ गया। अब आगे खींच कर देखिए, ये देखिए ये वाला, ये जो हम ये है, ये जो लीवर है, इसको हम उसका जो टीथ होता है, नीचे टीथ होता है, उसके बाद जो जो बटन प्रेस करके रखता है कपड़ा को टीथ के ऊपर, वो उसको दबा के रखता है। ठीक है, ये वाला हिस्सा इसके लिए काम ऊपर नीचे करना पड़ता है। इसके नीचे भी एक पैर होता है, उसके लिए काम करते हैं। ये देखिए, ये वाला हिस्सा देखिए, स्विंग में चलने के समय एक इंजन के अंदर पिस्टन आप देखा होगा, पिस्टन का अंदर क्रैंकशाफ्ट का नीचे जो वाला वेट दी जाती है, उसी तरह प्रकार होता है। और ये प्रिंसिपल कुछ इस प्रकार काम करता है, आप देख सकते हैं, काम करके दिखा रहे हैं। आपका खड़ा कि मैं अगर स्विंग मशीन आप खोल के भी देख सकते हैं, ये वाला हिस्सा कोई रिस्क नहीं होता, आप खोल के देख सकते हैं इसके। ठीक है, आगे अपन आगे की तरफ देखते हैं। ये जो देखिए, ये जो लीवर है, इसको आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो आप बता रहे थे वो देखिए लीवर, इसके नीचे भी एक लीवर दिया जाता है स्विंग मशीन के नीचे, उसको प्रेस दबाने से ये काम करता है। अब नीचे की तरफ देखते हैं, जो नीचे स्विंग मशीन नीचे होता है, ये देखिए, ये जो दोनों तरफ देख पा रहे हैं, हम दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए, इस तरफ जो देख रहे हैं आप, जहाँ पे आप बॉबिन लगाते हैं, ये देखिए बॉबिन शेप कैसे घूमते हैं, पूरा के पूरा बॉबिन शेप कर जाता है। देखिए ये वाला है बॉबिन कैप होता है, इसको हम बॉबिन घुसाते हैं। बॉबिन का जो केस है तो पूरा इसके अंदर घुसा देते हैं। ठीक है, और इससे काम करते हुए ये साइड पे भी और ये साइड पे भी यहाँ पे ग्रीस और बियरिंग होता है, इस वजह से घूम पाता है सही तरह से। और जो ये दोनों तरफ जो रॉड दिख रहा है आपको, ये रॉड क्या करता है, स्विंग मशीन का जो बॉबिन का अंदर है, बॉबिन के पीछे जो टीथ हिलता है उसको हिलाने का काम करता है। ये वाला रॉड, ऊपर का रॉड ये वाला काम करता है। आप देख पा रहे हैं, ये देखिए, ये दोनों शेप को घुमा रहा है, ऊपर नीचे हिला रहा है थोड़ा सा, और इसके वजह से ये टीथ सामने पीछे होता रहता है, और जिससे हमें कपड़ा आगे को सिलाई होके बढ़ जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हम जाते हैं। ये देखिए, जो अभी अब देख रहे थे घूम रहा था, ये कैसे घूमता है। नीचे के दोनों रॉड, ये जो लीवर है, एक कुछ क्रैंक सब नीचे जिस तरह के पिस्टन लगा हुआ होता है, कुछ उसी प्रकार ये लगा हुआ होता है। ये देखिए, ये थोड़ा सा मुड़ा हुआ होता है। यहाँ पे खोलने के लिए ये स्क्रू पहले हटाना है, ये हेड को खोलने के लिए स्क्रू पहले हटाना देना है। उसके बाद कोई भी रेंच की मदद से इसको पाइप रेंच, छोटा सा पाइप रेंच की मदद से इसको इस तरह से घुमाएंगे तो खोल जाएगा। ठीक है, ये बहुत ही टाइट है, इसको खोलने समय ध्यान रखें और लगाने समय भी ध्यान रखें, ये ऊपर खोलना चाहिए। ठीक है।